छुटकू राजा के पास जाकर मोंटी चिड़िया बोला, राजा साहब, मैंने आपकी लड़की की शर्त सुनी है। मेरे अंदर खूबी है कि मैं बहुत तेज उड़ सकता हूँ। लेकिन मैं कैसे मान लूं? तुम्हें हमारे सिपाही चील को रेस में हराना होगा, तब ये साबित होगा कि तुम बहुत तेज उड़ सकते हो। ठीक है, मुझे मंजूर है। फिर चील और मोंटी की उड़ने की रेस लगती है। मोंटी चील से दुगनी रफ्तार में उड़ता है। और आकर राजा के पास बैठ जाता है। सच में तुमने साबित कर दिया कि तुम बहुत तेज उड़ते हो। और फिर उदास हो जाता है। क्या हुआ राजा साहब? अब तो मैंने साबित भी कर दिया। लेकिन ये तो अधूरी बात हुई। मेरी बेटी को चाहिए कि उसकी शादी ऐसी चिड़िया से हो जिसके पास तीनों क्वालिटी हो।